अरे ये तो ट्रक है। ओह बहुत ही बड़ा है। इसके व्हील्स देखो, 1 2 3 4 5। ओहो, यहाँ पे 5। ओह ये तो ड्राइवर की कैबिन है। इधर 5 और दूसरे साइड में 5। कितना हो गया टोटल? 10, यानी 10 व्हील्स है इसको। वाह, इसका रूप देखो। हो, इतना स्पेस। इसमें तो बहुत सारे एनिमल हो बैठ सकते हैं। हो, वेरी नाइस। वाह। ओके ओके ओके। पीछे पीछे, टर्न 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 ले रहा है, टर्न ले रहा है। रुक गया। अभी यहाँ से देखो, यहाँ पे भी 5 है टायर्स। वाह, टोटल 10। वेरी नाइस। ओह अरे, इसमें तो आईना भी है। वाह, 2 सीट। वेरी नाइस। ओह एनिमल, ये क्या है? जेब्रा। ओहो, अरे कैप्टन अमेरिका। ओह वेरी नाइस। ओह ये तो ऊँट है। वाह, ये इधर क्या कर रहा है? ओह स्पोर्ट कार। ओहो वाह। ये तो टाइगर है। भागो भागो। ओह ये तो गेंडा है। ये भी मारेगा, भागो। कैप्टन अमेरिका फिर से आ गए तुम। ओ गेंडा, उसके पीछे देखो येलो वाली कार। ओ वाह। ओ शेर। वाह वेरी नाइस। अरे ये कौन है? अरे ये तो स्पाइडरमैन है। एलिफेंट, हाथी, हाथी मेरे साथी। वाह, हॉर्स। हॉर्स को कैसे क्या पंख लग गए? हवा में उड़ता है। वाह गाइस, वेरी नाइस। अरे कैप्टन अमेरिका। वाह ये तो शेर है। कैप्टन अमेरिका कहाँ पे? अरे यार, ये तो वाटर टैंक के ऊपर खड़ा है। नो नो नो, ऊपर खड़े नहीं रहना। ये तो है शेर, जंगल का राजा। हो वाह। अरे येलो कलर जैसे भी स्पाइडरमैन। बकरी के ऊपर नहीं बैठते। उतरना। अरे वाह, ये, अरे बाप रे, मकड़ी। इसके छाती पे मकड़ी है। ये तो ब्लैक कलर का स्पाइडरमैन है। जेसीबी के पास क्या कर रही है? ओ नो, मुझे भी नहीं पता। वाह ये हिरन। इतने सारे एनिमल्स, क्या करने वाले हैं हम लोग? वाह, ये भी एनिमल है, फार्म एनिमल है शायद। वेरी नाइस। हो चलो सबको कलेक्ट करते हैं इस बड़े वाले ट्रक में। वाह, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, जल्दी से सब्सक्राइब करो। और अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं। वाह, ये जेब्रा। चलो जेब्रा, ट्रक के अंदर जाते हैं। इसको रख देते हैं जेब्रा को ट्रक के अंदर। चलो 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 चलो, रुक जाओ यहाँ पे। हो चलो। अरे वहाँ पे ऊँट भी है। क्या हम ऊँट को भी लेंगे? चलो उनको लेने के लिए जाते हैं। वाह, चलो चलो चलो, डिंग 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 डिंग। चलो आगे, चलो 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 चलो, आ गया। अबे उनको उठाते हैं और उसको ट्रक के अंदर डालते हैं। ओह वाह, अरे ट्रक के अंदर कितनी स्पेस है, कितने सारे एनिमल बैठेंगे। चलो। अरे शेर, शेर को भी लेंगे। शेर बहुत खतरनाक है। शेर शेर। ओ ये तो टाइगर है। टाइगर को भी लेंगे। वाह टाइगर, आ जाओ अंदर, बैठ जाओ तुमको भी लेके चलेंगे हम टाइगर। वाह वेरी नाइस। चलो गाड़ी फिर से आगे लेके चलते हैं। ओ पीछे जाके टर्न मार के आगे। चलो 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 चलो, एनिमल ढूंढते हैं। वाह वाह गाइस, देखो ये कौन सा एनिमल है? गेस करो गेस करो गेस करो। यह है गेंडा। ओ इसको भी लेके चलते हैं। चलो गेंडा, ट्रक में चलो, लेके जाएंगे हम तुमको। और एनिमल ढूंढेंगे।
आगे चलो, आगे चलो, आगे चलो। क्या मिलता है? कैप्टन अमेरिका। वाह, वेरी नाइस। चलो, कौन आएगा अभी? कौन आएगा? किसको लेने वाले हैं? किसको? वाह, एलिफेंट। वो इसको भी अंदर डालते हैं ट्रक के अंदर। बहुत बड़ा ट्रक है हमारा। ओके, डालो डालो डालो। ओ, वेरी नाइस। वाह, चलो अभी आगे जाते हैं। पीछे जाके आगे जाते हैं। अभी कौन सा एनिमल है? ओ, मुझे तो लगता है शेर। शेर को लेने वाले हैं। जंगल का राजा शेर। धीरे से उठाना उसको, वो काट सकता है। ओ, धीरे से उठा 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 उठा, रख दो इसके अंदर। वाह, वेरी नाइस। अच्छा काम किया आपने। ओ, अभी पीछे जाके आगे जाएंगे। ओ, हो गया। कितने एनिमल? ओ, वाह, एलिफेंट, शेर, बाघ, ऊंट, बकरी, फिर से शेर। दो दो शेर। ओ, ऊंट, डियर, गेंडा, जेब्रा। वाह गाइस, आपको पता है इतने सारे एनिमल को पकड़ लिया है और यहाँ पे आके छोड़ दिया है। वाह, आपको कैसा लगा? अच्छा लगा? वेरी नाइस।